स्वास्थ्य संबंधी जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि नया अपडेट आपको मिलता रहे। इस वीडियो में बात करते हैं काली खांसी की, जिसे व्हूपिंग कफ भी बोलते हैं। व्हूपिंग कफ काली खांसी में लगातार खांसी आती रहती है। खांसते खांसते चेहरा काला नीला पड़ जाता है और उल्टी भी हो सकती है। इसे पर्टूसिस भी कहते हैं। काली खांसी में खांसने का जो दौर होता है, एक खत्म नहीं हुआ दूसरा स्टार्ट हो जाता है। जैसे पेशेंट को सांस भी लेने नहीं देता, एकदम टाइम ही नहीं मिल पाता कि वो थोड़ा सा भी रेस्ट करे, इसलिए बहुत दिक्कत होती है। और खांसते खांसते चेहरा काला नीला पड़ जाता है, उल्टी तो हो ही जाती है। उसके साथ साथ लगातार देर तक खांसी आने के कारण मरीज एकदम लस्त थक जाता है। एक दौर खत्म नहीं हुआ, खांसी का दूसरा दौर स्टार्ट हो जाता है। तो इस तरह से इसको व्हूपिंग कफ भी बोलते हैं। व्हूपिंग मतलब हूफ जैसी आवाज़ आती है उसमें से। तो इससे आसानी से निजात पाया जा सकता है। आपको होम्योपैथी में बहुत सुपर दवा है, आप उसको लें और काली खांसी से निश्चित पहले डोज से आराम मिलना शुरू हो जाता है। लेकिन पहले डोज से आराम मिलना शुरू हो जाएगा तो उसको रिपीट नहीं करना है। पहली दवा जो ड्रेसरा 30 है ना, केवल एक डोज लेना है और इसको रिपीट नहीं करना है। अगर आप रिपीट कर देंगे तो जो भी आराम हुआ होगा वो नहीं होगा। दूसरा है कोकस कैक्टिव, क्यों डेली 10 बूंद एक कप पानी में डालकर 3 टाइम लीजिए। तो इन दोनों दवाओं से व्हूपिंग कफ काली खांसी की जो समस्या है वो निश्चित और एकदम जल्दी से ठीक होगी। पहली दवा को रिपीट नहीं करना है, अगर आप रिपीट कर देंगे तो दिक्कत और ठीक नहीं होगी जल्दी। आपने पूरा वीडियो देखा, आपको जानकारी अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें और फ्रेंड्स को शेयर भी करें ताकि उनकी भी जानकारी बढ़े और बीमारियां कम